इधर आ जाएगा तो हाँ 5 जन है पर ये है कि पाँच टन कैसे हुआ है? ऐसे ही है स्टार्टिंग से ऐसे ही होगा 12 टन भी उगेगा अब इसका। उगेगा ये? ना बेटा वो ये तो ऐसे ही है। इसका भी नाम कुछ रखना पड़ेगा अम्मा। धेनु कामधेनु। काम बोले ना बेटे पेशाब करा गया रुक मम्मा बोलो परशुराम जी की गाय का नाम तो ना कामधेनु। परशुराम जी हाँ अच्छा है ना? मुझे नहीं पता कृष्णा के पास थी ना काकी गाय उनके गायों में से थे नाम कपिला सुरभि कामधेनु कामधेनु तो परशुराम जी की गाय का नाम था। है परशुराम जी की गाय का नाम था। अच्छा अनलिमिटेड दूध देती थी वो। अच्छा जमदग्नि वो थे ना ऋषि परशुराम जी के पापा। उसने ना उन्होंने ना पूरी सेना को ना कार्तिवीर अर्जुन की ना पूरी सेना को एक ही गाय से पूरा खाना खिलाया था। अच्छा तुझे अच्छे लगते हैं परशुराम जी? हाँ हम उन्हीं के तो वंशज हैं। जो ब्राह्मण है उन्हीं के तो वंशज हैं। परशुराम जी पंडित ब्राह्मण हैं। गाय माता हमें पालती है तभी तो इन्हें माता का दर्जा दिया गया है। माँ है ये। अभी हरा नहीं है ना, हरे को थोड़ा मन पे ये हरा डलेगा ना। जब आप छोड़ते ना इस वाले थन से ना निकलता रहता दूध। बिल्कुल नरम धार ऐसी तू भी निकाल सकता है रुई के जैसे।
ਅੱਜ ਥੋੜਾ ਜਲਦੀ ਆਵਾਂ। हाँ ਅੱਜ ਜਲਦੀ ਬੈਠ ਗਏ ਥੋੜੇ, ਸੰਡੇ ਆ, ਛੁੱਟੀ ਆ। अच्छा नहीं तो थानू तैयार करना होगा तो टाइम लगा, जल्दी कट गई घर का दूध। हाँ जी है, वही पड़ा ना आप।